सैमसंग ने भी अपना जलवा दिखाना शुरू कर दिया है, क्योंकि अब सैमसंग भी पुराने फीचर्स नहीं बिल्कुल नए नए फीचर्स के साथ अपना ये नया मोबाइल प्रोडक्ट कर रहा है। और आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे सैमसंग M30 मोबाइल, और इसके अंदर जानेंगे हम क्या क्या फीचर्स है, क्या क्या इसके अंदर नई नई चीज़ें हैं। तो इस वीडियो का पूरा लास्ट देखते रहिएगा। हेलो गाइस, मैं हूं आसिफ अली सिद्दीकी और आप देख रहे हैं सैमसंग M30। ये मोबाइल अमेज़न पर कुछ ही दिनों में आ जाएगा। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ कि इस डब्बे के अंदर क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। तो डब्बे में सबसे ऊपर मोबाइल रखा गया है, जिसका स्क्रीन साइज़ काफ़ी बड़ा लग रहा है। ये 6.4 इंच का ये इसका स्क्रीन दिया गया है। उसके बाद ये एक बॉक्स है, इसके अंदर शायद ये मैनुअल्स है, इससे कोई मतलब नहीं है। और इसके बाद ये पिन दिया गया है, सी टाइप का पिन है, और साथ ही साथ इसके बगल में चार्जर रखा गया है। ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। खैर, मोबाइल की तरफ चलते हैं। इसके ऊपर प्लास्टिक का रैपर है, इसको निकाल दे रहे हैं। तो भाई लुक की बात की जाए तो यार सैमसंग भी अब बिल्कुल बेहतरीन लुक्स वाले मोबाइल प्रोडक्ट कर रहा है। यहाँ पर इसकी स्क्रीन साइज़ बहुत बेहतरीन लग रही है और बिल्कुल फ्लैट दिया गया है। और पीछे की तरफ सैमसंग का लोगो है, जो बिल्कुल एक ज़बरदस्त ब्रांड लुक दे रहा है। खैर, इसको ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या फीचर्स दिया गया है। तो भाई पीछे की तरफ देखा जाए तो 3 कैमरा दिया गया है, जिसमें 13+5+5 मेगापिक्सल का f1.9 अपर्चर दिया गया है, और साथ ही साथ पीछे फिंगरप्रिंट है और फ्लैश लाइट भी दिया गया है। और फ्रंट की तरफ 16 मेगापिक्सल कैमरा विद नॉच डिस्प्ले के साथ है। नीचे की तरफ लेटेस्ट डिजाइन वाला स्पीकर, चार्जिंग प्लग और ईयरफोन प्लग अवेलेबल किया गया है। इसके बाएं तरफ सिम एडाप्टर है और दाएं तरफ वॉल्यूम अप डाउन और स्विच ऑफ का बटन दिया गया है। इसके फ्रंट की तरफ जब आप देखेंगे तो इसमें 16.21 सेंटीमीटर मतलब 6.4 इंच का इसका डिस्प्ले है, जो कि फुल एचडी डिस्प्ले है, जिसमें 16 मेगापिक्सल कलर सपोर्ट करता है। फ्रंट की तरफ नॉच है जिस पर कैमरा है, और नीचे से भी इसकी लुकिंग ज़बरदस्त है। और अब आइए देखते हैं इसका फीचर्स। तो सेटिंग के अंदर इसके बहुत सारे ऑप्शन दिया गया है। नोटिफिकेशंस, डिस्प्ले, ऐप्स, लॉक स्क्रीन, बायोमेट्रिक जैसे बहुत सारे फीचर्स इसके अंदर दिया गया है। फिलहाल इसके सॉफ्टवेयर की तरफ चलते हैं। एंड्रॉयड की बात की जाए तो इसमें एंड्रॉयड ओरियो V8.1 ऑपरेटिंग सिस्टम और इसके साथ ही साथ 1.8 गीगाहर्ट्ज का एक्जीनोस का ओक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। और जो इसकी बैटरी है वो 5000 mAh की लिथियम आयन बैटरी है, और साथ ही साथ उसके 3x फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। और अब बढ़ते हैं इसके स्टोरेज की तरफ। तो इसमें 4 GB का रैम दिया गया है, और साथ ही साथ इसमें 64 GB का इंटरनल मेमोरी है, और इसमें आप 512 GB तक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। लुकिंग के मामले में भी इसने कई मोबाइल को फेल कर दिया है, आप खुद इसको देख लीजिए। चलते हैं इसके कैमरे की तरफ। तो कैमरे के अंदर बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं, और कैमरे के अंदर जो कलर का पिकअप है वो काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि इसका जो कैमरा है वो बजट के हिसाब से काफ़ी वीक है। और पीछे की तरफ जो इसका फ्लैश लाइट दिया गया है, उसकी बात की जाए तो यहाँ पर जो इसका फ्लैश लाइट है वो आम मोबाइल के मामले में थोड़ा सा एक फ्लैशिंग जो इसका है वो थोड़ा वीक है। खैर, मैं आपको इसके कैमरे का कुछ सैंपल दिखाता हूँ। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नई चीज़ें लेकर के। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।